Hello, children. Now, I'm going to tell you something very interesting. What is this? E. What is this? E. What is the sound of E? Do you remember? बहुत दिन पहले हमने किया था, है ना? The sound of E is E. The sound of E is E. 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 दोनों है ना? ये भी E, ये भी E. The sound of E is E. लेकिन when we have two ए, जब दो ई एक साथ आ जाते हैं तो पता है क्या होता है? when two e's come together, फिर एक मैजिक होता है. ये देखो हो गया मैजिक. टू ईज जब एक साथ आ गए वी हैव अ मैजिक. पता है मैजिक में क्या होता है? ई और ई जब दोनों साथ हो जाते हैं ना तो उसका जो साउंड है, द साउंड ऑफ ए एंड ए, जब दोनों एक साथ हो जाते हैं द साउंड चेंजेस. साउंड उसका बदल जाता है. तब दोनों को जब हम एक साथ बोलेंगे हम उनको ए ऐसे नहीं बोलेंगे. when e and e come together we call it ई. हिंदी में बड़ी ई बोलते हो ना, ई से ईक होता है ना. दिस इज व्हाट इट इज. बड़ी ई जैसे बोलते हैं इसका साउंड वैसे होता है. ए और ए जब दोनों एक साथ हो गए तो मैजिक हो जाता है. एंड मैजिक से क्या होता है? द साउंड चेंजेस एंड द साउंड बिकम्स ई. ई ई टू ईज. ई ई when they come together we have ई. ठीक है, बड़ी वाली ई, लंबी वाली ई. ऑलराइट, सो दिस इज अ मैजिक. जब ये दोनों लेटर्स एक साथ जुड़ जाते हैं तब मैजिक हो जाता है. एंड व्हाट डू वी गेट? वी गेट अ न्यू साउंड. एक नया साउंड उससे बनता है एंड दैट साउंड इज ई, बड़ी वाली ई. ई ई को एक साथ जब हम बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे? वी विल कॉल इट ई. द साउंड इज ई. ठीक है. नाउ लेट अस सी सम वर्ड्स. ये ई वाला साउंड कहाँ आता है? चलो देखते हैं. नाउ हियर वी आर ऑन पेज 59 एंड नाउ सी दीज पिक्चर्स. ये देखो, व्हाट इज दिस? इट्स अ हनी बी. बी कैसे लिखा है? व्हाट इज दिस? ई ई. अभी मैंने क्या बताया? ई ई जब दोनों एक साथ आते हैं तो उनका साउंड क्या बन जाता है? ई, लंबा वाला ई. एंड व्हाट इज दिस? दिस इज बी. व्हाट इज द साउंड ऑफ बी? साउंड ऑफ बी इज ब. सो ब एंड ई क्या बन गया? बी. नाउ हियर वी हैव ई. ई के सामने मैंने बी लगा दिया. ब ई. What do I get? I get B. B, E, B. Now see the next one. ये देखो. What is this girl doing? वो fishes को देख रही है. देखना मतलब see. Sound of S. S. S, E. What do we get? S, E, C. I take away B. And I am putting, क्या डालें? S. So what do I have? S, E, E. S, E. What do we get? C. S, E, C. S, E, C. Now look at this picture. What is the boy doing? This is a dog, this is a boy. और ये उसका खाना है ना. हम जैसे हम प्लेट में खाना खाते हैं ना, डॉग इज बोल में खाना खाता है. सो व्हाट इज द बॉय डूइंग? द बॉय इज फीडिंग द डॉग. फीडिंग द डॉग मतलब डॉग को खाना खिला रहा है. यहाँ देखो ई ई ई है ना. दो ई आ गए तो व्हाट इज द साउंड? ई. ई के पहले क्या है? एफ. ई के बाद क्या है? डी. फ, E, D. F, E, feed, feed.
नाउ लेट अस सी हियर, ई तो है मेरे पास, मैंने ई के आगे व्हाट डू आई पुट हियर, आई पुट एफ, फ, साउंड ऑफ एफ, फ, फ ई, फी, फ ई फी. नाउ आफ्टर द ई आई एम गोइंग टू पुट डी. तो क्या मुझे क्या बन गया देखो, फ ई ड, फ ई फी, feed, feed, f e d, f e feed, feed, feed मतलब खाना खिलाया. Now look at the next picture. What is this? ये है सीड. ये किसी फ्रूट से निकल सकता है, किसी वेजिटेबल से निकल सकता है. इसको जब मिट्टी के नीचे डालते हैं तो इससे एक नया प्लांट निकलता है. दैट इज कॉल्ड द सीड. सीड को हिंदी में क्या कहते हैं, बीज. सीड कैसे लिखा है, ये ई ई ई, एस, साउंड ऑफ एस, स, स ई ड, सीड. नाउ लेट अस लुक हियर. मेरे पास ई तो है और मैंने यहाँ पे रख दिया एस. स ई सी, स ई सी, एंड सी के पीछे ड, सीड, सीड. स ई सी, सीड, सीड, स ई ड, seed. Now look here, what is this? इसे क्या कहते हैं, हील. ये हमारा पैर है ना, पैर के इस वाले हिस्से को क्या कहते हैं, हील. हाउ डू यू राइट हील, ह ई ल, हील, ह ई ल, हील. नाउ लेट अस सी हाउ डू वी मेक हील. ई तो मेरे पास है, ई के पहले मुझे यहाँ पे क्या डालना है, ह. सो हियर आई हैव ह, ह ई ही, ह ई ही, and after e I will put l. So what do I get, h e l, heal, h e l, heal. Understood? Now let us see the next one. ये ध्यान से देखो क्या कर रहे हैं, केले को छील रहा है ना. छिलके को क्या कहते हैं, छिलके को कहते हैं प ई ल, पील, प ई ल, पील. नाउ लेट अस मेक पील. मेरे पास ई तो है, आई हैव ई एंड आई पुट P in front. So what do I get? P E P L, peel. P E L, peel. P E L, peel. Peel मतलब छिलका. Now look at this. ये क्या है, हमारे पैर, feet है ना. feet को कैसे लिखा है, F E T, feet. हम भी लिखते हैं feet, तो हम भी लिखेंगे. Now let us see here. E तो मेरे पास है, E, E के आगे in front of E I am going to put F. So what do I get? F E fee, and उसके पीछे I am putting T. F E fee T, feet. F E T, feet. F E T, feet. All right. Now, what vehicle is this? ये कौन सी गाड़ी है? इसे कहते हैं जीप. जीप कैसे लिखा है? ज ई प, जीप. ज ई प, जीप. Now let us see. We will also make jeep. I have J. ये देखो.
J, E, G and P. J, E, P, Jeep. J, E, P, Jeep. All right. So we have seen a small little magic today. जब दो सेम लेटर्स साथ साथ आ जाते हैं ना तो मैजिक हो जाता है और उसका साउंड चेंज हो जाता है. जब दो सेम लेटर्स साथ में आएंगे तो उनका साउंड चेंज हो जाता है. सो वी हैव लर्नड सो मेनी न्यू वर्ड्स टुडे, राइट? नाउ लुक हियर, व्हाट डू यू हैव टू डू? यहाँ पे देखो बहुत सारे सेंटेंसेस लिखे हैं. एक बार पढ़ के देखते हैं. My feet are wet. Put the seed in the mud. I can see a bee. Put the peel in the bin. I feed my pet. The seed is big. Sam has a toy jeep. अब देखो आपको क्या करना है. यहाँ पे देखो कितने सारे वर्ड्स हैं, है ना? देयर आर सो मेनी वर्ड्स हियर. इन वर्ड्स में से कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिनमें ये मैजिक वाला लेटर है. वो मैजिक वाला डबल ई जहाँ पे है उस वर्ड को सर्कल करो. नाउ सी द फर्स्ट वन. ये देखो यहाँ पे है ना, यहाँ पे है ई नो, यहाँ पे है यस, तो फिर इसको सर्कल करो. यहाँ पे है टू ईज, नो, टू ई यहाँ पे है, नो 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 यस, सो इसको सर्कल करो. ठीक है? ऐसे दो ई जहाँ जहाँ पे भी आपको दिखेंगे उन सबको सर्कल करना है. ऑलराइट? सो चिल्ड्रन, रिमेंबर what is this magic that we've seen today? When two same letters come together, the sound of that letter changes. वो magic होके उसका sound change हो जाता है. All right? So now do this and send it to your teacher.